हेलो, वेलकम टू माय किचन बांग्ला क्यूजन क्लिक। आज हम KFC स्टाइल लेग पीस फ्राई बनाएंगे। सारा ट्रे सजाएंगे और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। अगर आपको हमारा रेसिपी पसंद आ रहा है तो आप हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं KFC स्टाइल लेग पीस फ्राई। KFC स्टाइल चिकन लेग बनाने के लिए हमने चिकन लेग ले लिया है 4 पीस। हम कम और ज्यादा अपने हिसाब से ले सकते हैं और इसके हमने डीप कट लगा लिए हैं, लंबे लंबे सब में हमने लगा लिए हैं डीप। अब हम इसके लिए मसाला बनाएंगे। मसाला में गरम मसाला ये 1 टेबल स्पून है, तो उसको हमने खड़ा गरम मसाला पीस कर ले लिया है। शाहजीरा 1/4 टीस्पून है। 8-9 काली मिर्च, छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा, 1 बड़ी इलायची, 3 छोटी इलायची, 3 लौंग और थोड़ा सा 1-2 फूल जावित्री का। तो इसको हमने पीस लिया है। तो ये गरम मसाला बन गया है हमारे पास। 1 टेबल स्पून, 1/4 टेबल स्पून हल्दी है। हल्दी हम डाल भी सकते हैं और नहीं भी। 1 टीस्पून धनिया पाउडर है। स्वाद अनुसार 2 टीस्पून नमक ले लिया है। 1 टीस्पून मिर्च पाउडर है। मिर्च पाउडर और नमक अपने हिसाब से स्वाद अनुसार हम डालेंगे। और ये हमारे पास बटर मिल्क है। जब हम मलाई से बटर निकाल लेते हैं मथने के बाद और उसका मिल्क बच जाता है, वो ये है। और नहीं तो बाजार में भी बटर मिल्क मिलता है, मट्ठा बटर मिल्क, वो है ये। तो ये हमने ले लिया है 2 कप। तो हम इसमें ये सारे मसाले डाल देंगे। हमारे पास 4 पीस है, उस हिसाब से हमने मसाला लिया है। हमारे पास अगर ज्यादा होगा तो हम इसका डबल करेंगे। और 2 टीस्पून अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट है। लहसुन की खुशबू इसमें ज्यादा अच्छी लगती है, इसलिए हम 2 हिस्सा लहसुन का डालते हैं। ये मिक्स हो गया है। अब हम लेग पीस जो चीरा लगा के रखा है उसको डाल, इसको अच्छे से हम रब करेंगे अंदर तक, जिससे जूसी बन जाए और नमक और मसाला का टेस्ट अंदर तक पहुंच जाए। तो इसको हम डुबो कर पूरा रख देंगे। अगर हम रात में बनाएंगे तो हम सुबह रख देंगे। अगर सुबह बनाना है तो हम रात में रख देंगे। इसको डुबाने के बाद हमें 6-7 घंटा जरूर ही रखना है। लिड लगाकर हम इसको छोड़ देंगे। 6 से इसको भूनेंगे। 7 घंटा हो गया है इसको भीगे हुए। अब हम इस भूनने के लिए मैदा तैयार करेंगे। हमने इसमें 2 कप मैदा ले लिया है बड़े एक बाउल में। अब हम इसमें मसाला मिलाएंगे। मसाले में 1/2 टीस्पून जिंजर पाउडर, 1/2 टीस्पून गार्लिक पाउडर, 1/2 टीस्पून चिली फ्लेक्स, 1 टीस्पून काली मिर्च और स्वाद अनुसार 1 टेबल स्पून नमक। तो इसको हम सबको डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स हो गया है। मैदा अच्छे से मिक्स हो गया है और हमने एक बाउल में पानी ले लिया है, प्लेन सादा पानी। अब हम इसको एक एक निकाल कर डिप करेंगे मैदे में और फिर तैयार करेंगे चिकन। अब हम एक एक लेग पीस को उठाएंगे और मैदा में लपेटेंगे। बहुत अच्छे से हो गया है। इस तरह उठाएंगे, मैदे में इसको डिप करेंगे। ये हाथ हमारा गीला है तो हम दूसरे हाथ से
इसको लपेटेंगे, बहुत ही अच्छे से इसको लपेटेंगे। लपेट लपेट के हम एक प्लेट में रखते जाएंगे। सारे को हम इसी तरह लपेट लेंगे। सारे लेग पीस को लपेट लिया है। अब इस घोल को हम हटा देंगे। अब हम ये जो पानी रखा है हमने, एक एक पीस हम पानी में डिप करेंगे। पानी में इस तरह हम डिप करेंगे और उठाकर फिर से दोबारा लपेटेंगे। इसको हम पानी में डिप करने के बाद दोबारा लपेटेंगे और बहुत ही अच्छे से लपेटेंगे, जिससे एक लेयर बन जाए, लेग पीस में अच्छे से लेयर बन जाए। चारों तरफ से दबा दबा के इसमें हम लपेट लेंगे। ये बन गया हमारा। एक्सेस जो भी मैदा होगा हम उसको निकाल देंगे। इसी तरह हम सारे को फिर से पानी में डिप करके फिर से मैदे में लपेट लेंगे। डबल लपेटने से अच्छे से लेग पीस में मोटी लेयर बन जाती है। बहुत ही अच्छे से हम कट में भी इसको दबा दबा के लगाएंगे और एक्सेस मैदा हम झाड़ लेंगे। इसी तरह हम सबको बना लेंगे। सारे लपेट गए हैं। अब ये जो घोल बच गया है, इससे हम दही वाले आलू बना सकते हैं, कढ़ी बना सकते हैं, और नहीं तो सब्जियों में भी थोड़ा थोड़ा डालकर इसको खत्म कर सकते हैं। तो हमारा मैदा बच गया है, तो इसको हम दोबारा जब इस तरह से चिकन फ्राई करेंगे तो इस तरह से हम दोबारा इसको यूज कर सकते हैं। अब हम लेग पीस को फ्राई करेंगे। मैदा का एक डो इसमें डालकर देखेंगे तेल कितना गर्म है। बबल आ रहा है, इसका मतलब तेल हमारा गर्म है। ज्यादा गर्म नहीं करेंगे, नहीं तो चिकन अंदर तक पकेगा नहीं। 7 घंटा मैरिनेट होने के बाद चिकन जल्दी से ही पक जाता है। अब हम एक एक पीस उठाकर इसमें डालते जाएंगे। मीडियम लो फ्लेम में हम इनको तलेंगे। चार मिनट हो गया है। हम एक तरफ से पलट देंगे, इसको अलट पलट कर बिल्कुल क्रिस्पी तल लेंगे। मीडियम लो फ्लेम है, इसमें हम बहुत ही आराम से क्रिस्पी अलट पलट कर तल लेंगे। चिकन फ्राई हो गया है। अब हम इसको निकाल लेंगे। बहुत ही क्रिस्पी भुन गया है। KFC स्टाइल में चिकन फ्राई बिल्कुल तैयार है। चिकन लेग पीस। हम बाहर नहीं जा पा रहे हैं तो हमने फिंगर फ्राई भी रख दिया है, टोमेटो सॉस और ये अचार, और KFC स्टाइल लेग पीस। ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी बना है, बहुत ही क्रिस्पी। और इस तरह से अगर हम बनाएंगे तो सबको बहुत पसंद आएगा और हमें भी बाहर ना जाने का मलाल नहीं होगा। हमारे स्टाइल में आप बनाइए और एंजॉय कीजिए। हमें कमेंट करिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। टेक केयर।